दोस्तों, क्या आपने सोचा है कि अगर एरोप्लेन पर आसमानी बिजली गिर जाए तो एरोप्लेन और यात्रियों के साथ क्या होगा। दरअसल एक बार हवाई जहाज पर बिजली भी गिर चुकी है। ये बात इस साल 1963 की, जब अमेरिका के पैन एम 214 हवाई जहाज आसमान में उड़ रहा था। तभी अचानक आसमानी बिजली उस पर गिर पड़ी और वो विमान सीधे जमीन पर आकर क्रैश हो गया, जिसमें बैठे 81 लोगों की दर्दनाक मौत हो गई। और तभी से इंजीनियर्स ने आसमानी बिजली से बचने के लिए एरोप्लेन में एक मोटी सी एल्यूमिनियम की कोटिंग करके कुछ ऐसा डिजाइन किया जिससे बिजली अंदर ना जाकर बाहर से नीचे धरती की ओर चली जाए। और आज के टाइम बहुत सारे एरोप्लेन पे बिजली गिरती भी है, तब भी यात्रियों को पता तक नहीं चलता है और वो बिजली नीचे धरती की ओर चली जाती है।